एक छोटा सा गांव था। वहां रहते थे एक बूढ़े दादाजी। वो रोज घर का सारा खाना अकेले खा जाते, मगर उनका पेट फिर भी नहीं भरता। एक दिन गुस्से में आकर उन्होंने अपने तोते से कहा, जा और खाना ले आ। बेचारा तोता चुपचाप उड़ गया और एक खेत में जाकर एक छोटा सा संतरे का बीज बो दिया। हर दिन वो तोता उस पौधे को पानी देता, प्यार से, उम्मीद से दिन बीते और वो छोटा सा पौधा एक बड़ा सा संतरे का पेड़ बन गया, मीठे मीठे संतरे से लदा हुआ। तोता खुशी खुशी संतरे तोड़कर बाजार में बेचने निकला, दादाजी के लिए खाना लाने के लिए। लेकिन तभी अचानक आसमान में बादल छा गए, तेज हवा चली और तूफान आ गया। सारे संतरे हवा में उड़ गए और एक भयानक बिजली गिरने से पूरा पेड़ जलकर राख हो गया। तोता स्तब्ध खड़ा था, आंखों में आंसू लिए टूटे हुए पेड़ की ओर देखता रहा।